हेलो दोस्तों, वेलकम टू योर ओन यूट्यूब चैनल। दिस इज राजीव एंड यूर वाचिंग डॉगी शोगी। दोस्तों, आज के इस एपिसोड में मैं आपके लिए बड़ी प्यारी क्वालिटी के गोल्डन रेट्रीवर ब्रीड के पपीज लेके आया हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। ये देखिए, वो गोल्डन रेट्रीवर ब्रीड के पपीज हैं। अच्छे हेल्दी हैवी बोन बच्चे हैं। क्वालिटी आपके सामने है। ये मेल और फीमेल दोनों ही पपीज अवेलेबल हैं। सेलर का कॉन्टैक्ट नंबर आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से अवेलेबल हो जाएगा, वहाँ से आप उनके पास कॉन्टैक्ट कर सकते हो। इस वीडियो में आपको इन बच्चों के बारे में, इनके पेरेंट्स के बारे में एक कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिलेगी। सो वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखिएगा। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। मैं इसी तरह डॉग सेल परचेज से रिलेटेड वीडियोज़ लाता रहता हूँ। गोल्डन रेट्रीवर ब्रीड है। मेल और फीमेल दोनों ही पपीज ये अवेलेबल हैं। वीडियो में आपको इनके पेरेंट्स भी दिखाए जाएंगे आगे। फीमेल पपी के लिए 10,500 रुपये, 10,500। मेल पपी के लिए 18,500 रुपये, 18,500। और अगर आपको पेयर लेना है तो 26,500, 26,500 रुपये की डिमांड की गई है। ये विक्की शर्मा जी की ब्रीडिंग है। मेल और फीमेल दोनों ही इनके पास अवेलेबल है। मतलब इन बच्चों के जो पेरेंट्स हैं दोनों ही इनके पास अवेलेबल हैं करनाल हरियाणा में। सो अगर आप खुद जाते हो तो आपको लाइव भी दिखा देंगे। ₹10,500 फीमेल के लिए, 18,500 रुपये मेल के लिए और 26,500 रुपये पेयर के लिए डिमांड की गई है। अच्छे हेल्दी एक्टिव बच्चे हैं। क्वालिटी अच्छी है बच्चों की। यहाँ पे आपको बेनिफिट क्या है कि अगर आप खुद लेने जाते हो तो एक तो बच्चों का आप चूज कर सकते हो, और मदर और फादर दोनों ही इनके पास अवेलेबल हैं। तो आप लाइव जाकर देख भी सकते हो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। मैटिंग की पिक्स और वीडियोस भी अवेलेबल हैं। जो डॉग आपको इस वीडियो में दिखाए जाएंगे इनके पेरेंट्स, उनकी ही मैटिंग की पिक और वीडियो आपको दिखाई जाएगी, और वही डॉग्स जो है आपको लाइव भी दिखाए जाएंगे। तो इस बात के लिए आप बिल्कुल निश्चिंत हो सकते हो कि ये इन्हीं के पपीज़ हैं या फिर नहीं है। ये इन पपीज़ का फादर है। बहुत अच्छी क्वालिटी का डार्क कलर में डॉग है। क्वालिटी आप देख भी सकते हो। ये जो है मदर है पपीज़ की। सो यहाँ से आपको क्वालिटी का जो है एस्टिमेशन वो लग जाएगा कि ये बच्चे बड़े होकर किस तरीके के बनेंगे। अगर आपको पसंद है तो आप सेलर से कांटेक्ट कर सकते हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से उनका कांटेक्ट नंबर जो है वो आपको मिल जाएगा। मेल और फीमेल दोनों ही पपीज ये अवेलेबल हैं। गोल्डन रेट्रीवर ब्रीड पपीज आर अवेलेबल फॉर सेल। लोकेशन करनाल हरियाणा। ओनर कॉन्टैक्ट नंबर इज इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स ऑफ वीडियो। 10,500 डिमांड फॉर फीमेल पपी, 18,500 फॉर मेल पपी एंड 26,500 फॉर पेयर। वीडियो देखने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करें। सो थैंक यू दोस्तों, थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को एक दो जगह जरूर शेयर कर दिया करो। ये मेरी आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है। आपका अपना चैनल है। थैंक यू। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में भी पूछ सकते हो, आपको जरूर रिप्लाई मिलेगा।